हेलो गाइस, वेलकम टू माय न्यू वीडियो। आज की वीडियो में हम लोग बुलडोज़र को लेकर आए हैं तेल के ड्रम लेने के लिए, क्योंकि टोचन किंग और दिलों की धड़कन को तेल की ज़रूरत तो पड़ती है और वो बहुत ज़्यादा तेल लेते हैं। इसलिए हम बुलडोज़र को लेकर आए हैं कि तेल के ड्रम भरने के लिए। इसमें 15 ड्रम हैं और एक ड्रम में लगभग 200 लीटर तेल आता है। तो देखते हैं अब इस ट्रॉली को लेकर बुलडोज़र इस चढ़ाई पर चढ़ पाएगा या नहीं। चलो गाइज, मैं मिलता हूँ ऐसी नई वीडियो के साथ। तब तक के लिए बाय।